तो गाइस उधर दूर दूर से कोहरा तक नहीं दिख रहा है, और इधर देख सकते, इधर इधर सामने ही कोहरा है, कभी भी ट्रेन आ सकता है भाई, पता नहीं चलेगा। और उधर दूर दूर तक नहीं दिख रहा है, इधर सामने से दिखता है। और धूप उग रहा है, अच्छा से उग गया है। इधर सामने देखिए कोहरा पहुंच गए गाइस। ये लोग भाई लोग हैं जो कि अभी हाथी कुदाने जा रहे हैं। इधर हाथी सुनाया इसलिए कुदाने जा रहे हैं, क्या बोल सकते हैं।